हे गाइस, आज अपने इधर बहुत ही ज्यादा बारिश गिरी है। मैं आया था अपने गांव में, ये देख सकते हो, ये अपने गांव का तालाब है, ये आधा भर चुका है। और आज सुबह से बारिश चल रही है और उसी के साथ इधर तालाब में क्या था कि 2-3 गाय अंदर डूब रही थी। तो अपने इधर बंदे गाय को बाहर निकाल रहे हैं, देख सकते हो। इधर की साइड ये दोनों डूब रहे हैं, गाय के बच्चे हैं, ये डूब रहे हैं, उसको हेल्प कर रहे हैं। हम भी आए हेल्प करवाने के लिए, बाहर निकलवाने के लिए। और सामने की साइड देखो, वो सरपंच साहब खड़े हैं, सरपंच साहब भी इधर हेल्प करवाने आए, देख सकते हो। और ये सामने देखो, सब लोग आए इधर देखने के लिए। बहुत ही ज्यादा आज पानी भर चुका है। और मैं अभी अंदर इधर पैर फिसल जाता वो तो अपन अभी बाहर निकल गया, वरना अभी दिक्कत हो जाती।